सो गाइस अभी हम मिक्स हो रहा है, अच्छे से मिक्स होगा। ये मिक्स हो गया और अब ये फ्राई होगा ऑयल में, अच्छे से ऑयल में फ्राई होगा। इसको अच्छे से फ्राई। सो गाइस अभी ये थोड़ा सा लाइट फ्राई हुआ है, तो अभी हम इसे थोड़ा सा अच्छे से टर्न करेंगे क्योंकि अभी ये लाइट फ्राई हुआ है। हाय गाइस, मैं फ्रेंच फ्राइज बना